नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त डॉक्टर मनीष कुंदवानी, मिडास फिजियो केयर से सीनियर फिजियोथेरेपिस्ट। मैं हर थोड़े टाइम में आपके लिए कुछ न कुछ वीडियोस लेके आता हूँ। इस बार जो मेरा वीडियो है वो कायरोप्रैक्टिस और ऑस्टियोपैथी ट्रीटमेंट के ऊपर है। आपने देखा होगा ऐसे काफी सारे लोग हैं जिनको गर्दन में दर्द होता है और सालों सालों से गर्दन का दर्द चले आ रहा है। काफी सारे लोगों को गर्दन के दर्द की वजह से हाथ में सुन्नपन, और कुछ लोग ऐसे भी कंप्लेंट करते हैं कि गर्दन से दर्द हाथ में आ रहा है और झुनझुनी और सुन्नपन हो रहा है, जिसको हम लोग सर्वाइकल रेडिकुलोपैथी बोलते हैं और गर्दन को हम लोग सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस बोलते हैं। मैंने काफी सारे ऐसे पेशेंट्स देखे हैं जिनको ये प्रॉब्लम बहुत सालों से है, पर उनको उसके बारे में ये पता नहीं होता है कि उसका हम लोगों को क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए। तो आज मैं आपको उसी सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस और सर्वाइकल रेडिकुलोपैथी के ऊपर कायरोप्रैक्टिस, फिजियोथेरेपी और ऑस्टियोपैथी रिलेटेड ट्रीटमेंट करके बताना चाहता हूँ। और मैं ये भी बताऊंगा कि जिस पेशेंट को हम लोग ये ट्रीटमेंट कर रहे हैं उस पेशेंट को इस ट्रीटमेंट के बाद कितनी राहत मिली। तो आइए मैं आपको बताता हूँ सर्वाइकल रेडिकुलोपैथी के ऊपर कायरोप्रैक्टिस एंड फिजियोथेरेपी ट्रीटमेंट क्या क्या। many years से I was suffering from cervical spondylosis। यहाँ मुझे डॉक्टर मनीष कुंदवानी की ट्रीटमेंट से बहुत अच्छा लगा। वो पर्सनल केयर करते हैं और मतलब अकूपंचर और ये सब करते हैं। इनके पास एक मशीन है PEMF, वो बहुत ही मॉडर्न है और बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलता है उससे। और मेरा एक्सपीरियंस यहाँ का बहुत ही अच्छा रहा और मैं रिकमेंड करूँगी कि ये फिजियोथेरेपी सेंटर बहुत अच्छा है। और सारे यहाँ पे जो फिजियोथेरापिस्ट हैं सब बहुत